इस वीडियो में हम रीजनिंग के अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करेंगे जो सभी परीक्षाओं के लिए उपयोगी है। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन पर है। पहला क्वेश्चन आप देखें, यहाँ पर आप देखें जैसे कि यहाँ पे क्या है। पहला क्वेश्चन 4 का संबंध क्या है, 7 से है। हमको बताना 9 का संबंध यहाँ पे किससे होगा। ओके, तो सबसे पहले आप देखोगे किस प्रकार से सोचोगे इस क्वेश्चन को। अगर ये 4 दिया है आपके पास, अगर आप 4 का क्या कर दो, दोगुना। 4 का दोगुना क्या मिलेगा आपको, 8। 8 में से आप अपने मन से 1 घटाए, आपको कितना मिला, 7। इसी प्रकार से आप 9 में भी करोगे। 9 में भी आपने क्या कर दिया, 9 का कर दिया दोगुना, कितना मिला आपको, 18। ओके, 18 से आप 1 घटाओगे क्योंकि हमने यहाँ भी 1 घटाया, यहाँ पे भी 1 घटाया, कितना मिलेगा, 17। ऑप्शन में हम देखेंगे कहीं पे 17 दिया है, नहीं। 17 नहीं दिया तो आप इसको दूसरे प्रकार से सोचोगे। ओके, दूसरे प्रकार से कैसे सोचोगे मैं आपको बताता हूँ इसको किस प्रकार से आपको करना है। ओके, देखिए 4 है ना, अगर मैं क्या कर दूँ, 4 है, 4 का स्क्वायर मैंने किया, कितना मिला आपको, 16। 16 मिला। 16 किन किन संख्याओं से मिलकर बना, हम बोलेंगे 1 और 6। आपने इन दोनों को भी अलग अलग करके ऐड किया, आपको कितना मिला, 7। ओके, इसी प्रकार से हम क्या करेंगे, हम 9 में देखेंगे। ओके, हम 9 है, 9 का भी हम क्या करेंगे, यहाँ पे स्क्वायर करेंगे। 9 का आपने स्क्वायर किया, कितना मिला आपको यहाँ पे, 81। ओके, अब आपको 81 मिला, ये किन किन संख्याओं से मिलकर बना, 81, 8 और 1। इनको अलग अलग करके आपने ऐड किया, आपको क्या मिला, आपको 9। ओके, 9 मिला। 9 कौन से नंबर पे, ऑप्शन नंबर ए पे हमारा 9 है। आई होप के भी आपको समझ में आ गया होगा। इसका कॉन्सेप्ट आप एक बार और समझिए। हमने यहाँ पे क्या किया, हमने किया 4 का स्क्वायर, हमको मिला 16। 16 पे आप दो संख्या है यहाँ पे, 1 और 6, इनको अलग अलग करके हमने जब ऐड किया, हमको क्या मिला, हमको 7। 7 मिला। इसी प्रकार से हमने 9 का स्क्वायर किया, हमको मिला 81। 81 में कौन कौन संख्या है, 81 में एक है 8 और एक है 1। इन दोनों को हमने अलग अलग करके ऐड किया, हमको क्या मिला यहाँ पे 9। इस प्रकार से हमारा आंसर क्या आ जाएगा ना, 9। ओके, आई होप कि भी आपको समझ में आ गया होगा। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन पे आप देखें, यहाँ पे क्या बोल रहा है, यहाँ पे बोल रहा है कि देखिए भारत का संबंध किससे, यहाँ पे मोर का है, मौज से। ओके, तो हमको बताना है संयुक्त राज्य अमेरिका का संबंध किससे होगा। ओके, आप यहाँ पे थोड़ी सी नोटिस देने वाली बात है। ओके, आपको समझना, यहाँ पे देखिए भारत से के मोर किस प्रकार से संबंधित है। आप थोड़ा सा नोटिस करोगे तो आप बोलोगे ये मोर क्या है, ये एक राष्ट्रीय पक्षी है। ओके, राष्ट्रीय क्या है, एक पक्षी है। भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्या है, मोर है। इसी प्रकार हम बता देंगे संयुक्त राज्य अमेरिका राष्ट्रीय पक्षी क्या होगा। ओके, देखिए चीता शेर तो पक्षी है नहीं, पशु है। ओके, अगर आपको स्पैरो और वाइल्ड ईगल पता नहीं है क्या है तो आपका आंसर क्या गलत हो जाएगा। ओके, आप इसका आंसर नहीं दे पाओगे। तो आपको मैं बता दूंगा, यहाँ पे संयुक्त राज्य अमेरिका का जो राष्ट्रीय पक्षी क्या है वो वाइल्ड ईगल है। ओके, वाइल्ड ईगल। तो इस प्रकार से या इसका संबंध किससे होगा, संयुक्त राज्य अमेरिका का वाइल्ड ईगल, क्योंकि जो वाइल्ड ईगल है वो क्या है, राष्ट्रीय पक्षी कहाँ का है, वहाँ का, कहाँ का, अमेरिका का। आई होप कि ये भी आपको समझ में आ गया होगा। इसका कॉन्सेप्ट आप समझिए पहले, आप किस प्रकार से करना है। देखिए जिस प्रकार से भारत का संबंध किससे, मोर से, और हमको पता है मोर क्या, एक राष्ट्रीय पक्षी कहाँ का, भारत का। उसी प्रकार से हम अमेरिका का भी क्या करेंगे, संबंध ढूंढेंगे किससे, राष्ट्रीय पक्षी से। तो वहाँ का जो राष्ट्रीय पक्षी क्या होता है, वाइल्ड ईगल। ओके, वाइल्ड ईगल होता है। आई होप कि भी आपको क्लियर होगा। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अब आपको यहाँ पे देखना है यहाँ पे क्या बोला गया है, हमको यहाँ पे बोला गया कि हमको क्या करना है, दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द को चुनिए। विषम का मतलब ये नहीं कि सम विषम। ओके, इसका मतलब ये होगा कि 3 इनमें से 4 ऑप्शन में क्या होगा, जो 3 होगा वो क्या होगा, समान होगा। ओके, 3 चीज़ क्या होगी, समान, और एक क्या होगी, असमान। ओके, एक अलग होगी, असमान होगी, उसी को हमको बताना है। ओके, एक असमान वाली चीज़ को हमको बताना है। तो अब थोड़ा सा नोटिस करें, अंगूर देखेंगे, अंगूर, केला, लीची, आम, ये सारी चीज़ के फल है। ओके, इनमें कॉमन बात क्या है, ये तो फल है सारी चीज़। लेकिन आप थोड़ा सा ध्यान दोगे, केला को भी क्या आप छिलके खाते हो। ओके, लीची को भी आप छिलके खाते हो, आम को भी आप छिलके खाते हो। ओके, छिलके खाना पड़ता है। लेकिन जो अंगूर एक ऐसी चीज़ है जिसको आप बिना छिले खाते हो। ओके, बिना छिले खाते हो, तो तीनों में से क्या हो जाएगा, ये असमान हो जाएगा। ओके, असमान हो जाएगा, यही हमारा क्या आंसर हो जाएगा। आई होप कि ये भी आपको क्लियर हो गया। ओके, अंगूर एक ऐसा फल है जिसको आप छिलके नहीं खाते। यहाँ पे केला को आप छिलके खाओगे, लीची को भी छिलके खाओगे, आम को भी छिलके खाओगे। आंसर क्या होगा हमारा, अंगूर। ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इस पे आप देखिए,
यहाँ पे क्या कहा गया है देखिए, यहाँ पे 2 और यहाँ पे 3 है, मतलब दोनों का स्टार, और यहाँ पे क्या 1, यहाँ पे इसके बराबर 5, यहाँ पे 7 9, हमको बताना क्या आएगा। आप यहाँ पे थोड़ा सा नोटिस करोगे, यहाँ पे अगर यहाँ पे आप किस प्रकार से सोचोगे देखिए, अगर आपने यहाँ पे देखा हमारे पास 2 स्टार क्या है 3, अगर आप ये सीधा सोचोगे इसको कि 3 में से हम 1 को घटा दें तो आपको, सॉरी 3 में से आप 2 को घटाओ कितना मिलेगा 1। इसी प्रकार यहाँ पे क्या है 3 स्टार 4, ओके 4 में से आप 3 को घटा दोगे, यहाँ पे भी कितना मिलना चाहिए 1, लेकिन दिया कितना है यहाँ पे 5। इस प्रकार से तो आप सॉल्व नहीं कर पाओगे इसको, तो आपको सोचना अलग तरीके से। ओके, कौन सा कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूज हुआ है मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए 2 है ना, ये 2 है, ये 3 है, ओके ये वाला ये 3 है, तो सबसे पहले आप गुणा कर दीजिए, इनका कितना मिलेगा आपको यहाँ पे 6। फिर दूसरी बार में आप ये क्या कर दिया, आप इसको ऐड कर दीजिए। ओके, क्या कर दीजिए आप यहाँ पे ऐड कर दीजिए, आपको कितना मिला 5। इन दोनों का आपको अंतर मिलेगा कितना 1 मिला। इसी प्रकार से आप देखो कि यहाँ पे क्या 3 है ना, 3 4, तो हम क्या करेंगे पहले गुणा कर देंगे। ओके, गुणा किया आपने कितना मिला 12। फिर इनको क्या करोगे आप आपस में ऐड करो, कितना मिलेगा 7। इन दोनों का आप अंतर देखो कितना मिलेगा आपको 5। ओके, यहाँ पे 5 दिया हुआ है, ओके यहाँ पे 1 दिया हुआ था। इसी प्रकार से हम क्या करेंगे इसका बताएंगे। ओके, 7 और 9 का, तो देखिए 7 है, 7 में पहले हम गुणा कर देंगे। गुणा किया आपने कितना मिला आपको 21। फिर आप आपस में ऐड कर दोगे तो कितना मिलेगा आपको यहाँ पे 10। इन दोनों का आप अंतर देखोगे कितना मिलेगा आपको यहाँ पे 11। ओके, कितना मिलेगा आपको यहाँ पे कितना मिलेगा आपको 11। लेकिन यहाँ पे मेरे से एक थोड़ी सी मिस्टेक हुई है, क्या मैंने यहाँ पे 9 की जगह यहाँ पे 3 ले लिया हूँ। ओके, तो यहाँ पे थोड़ा सा इसको मैं करेक्शन कर लेते हैं हम। यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे 7 × 9 होगा, और 7 प्लस क्या होगा 9, यहाँ पे क्या होगा यहाँ पे 63 होगा। ओके, यहाँ पे क्या होगा यहाँ पे 63, और यहाँ पे कितना मिलेगा आपको 16। अब आपने इसको घटाया, यहाँ पे ये अंतर देख लो आप सीधा, कितना मिलेगा आपको यहाँ पे 47। ओके, 47 आपको मिलेगा, आंसर क्या होगा आपका 47। आई होप कि भी आपको समझ में आ गया होगा इसको किस प्रकार से किया गया है। इसको मैं आपको एक बार और बता देना चाह रहा हूँ। यहाँ पे जैसे कि हमारे पास क्या दिया था, यहाँ पे जैसे कि 2 स्टार 3 दिया है ना। ओके, तो आपने क्या किया, यहाँ पे एक बार इसमें आपने गुणा कर दिया और एक बार जोड़ दिया, और इनका जो अंतर आया वो आपको 1 मिला। ओके, इसी प्रकार 3 और 4 दिया यहाँ पे। ओके, 3 स्टार 4, तो आपने एक बार गुणा किया एक बार जोड़ा, आपको यहाँ पे इनका अंतर किया, आपको कितना मिला 5। इसी प्रकार हमको बताना था कितना 7 स्टार कितने का 9 का, तो आपने एक बार यहाँ पे गुणा किया तो 63 मिला, जोड़ा तो 16, जब आपने इसका अंतर निकाला कितना मिला आपको 47। आई होप कि भी आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन पे आप देखिए, यहाँ पे क्या बताना है आपको बताना है यहाँ पे दी गई आकृति में त्रिभुजों की संख्या कितनी है। ओके, इस प्रकार की आकृति आप जब कभी भी दिखे, मतलब किस प्रकार से दिख रही है, यहाँ पे हम काउंट करेंगे इसको 1 2 3 4, ऐसे काउंट करने में 4 आ रहा है, ऐसे काउंट करेंगे यहाँ पे 1 2 3 4। ओके, ऐसे काउंट करेंगे 1 2 3 4। ओके, यहाँ से काउंट करेंगे 1 2 3 और ये 4। अगर यहाँ पे क्या इसकी सिमेट्री आकृति मिले, ओके मतलब कि सममित, इधर से भी कितने मिल रहे हैं, आप इधर से भी काउंट कर रहे हैं 4 मिल रही, इधर से भी 4, इधर से भी कितनी 4। ओके, 4 मिल रही है ना, तो आपको कुछ नहीं करना है यहाँ पे। ओके, यहाँ पे कुछ नहीं करना है। इस प्रकार की आकृति जहाँ कहीं पे भी आपको दिखे, जहाँ कहीं पे भी आपको दिखे इस प्रकार की आकृति, ओके, तो आपको क्या करना है, 4 दिख रहे हैं हम काउंट कर रहे हैं, तो इधर से भी काउंट किए 4, यहाँ पे भी 4, यहाँ पे भी 4, तो आपको सीधा 4 का क्यूब कर देना है। जब आप 4 का क्यूब करोगे आपको कितना मिलेगा 64। ओके, 64 आपका क्या आंसर हो जाएगा। अगर इसकी जगह आप चारों तरफ के, तीनों तरफ के यहाँ पे मतलब कि 5 5 आता है, यहाँ पे भी 5, यहाँ पे भी 5, तो आप क्या करते हैं यहाँ पे 5 का क्यूब करते, कितना आंसर होता है आपका 125। आई होप कि भी आपको समझ में आ गया होगा। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब इस आकृति आप देखिए, यहाँ पे क्या बोला गया है, यहाँ पे क्या बोला गया है कि हमको नीचे दिए गए विकल्पों में से हमको क्या बताना है, विषम को बताना है। ओके, बहुत से बच्चे लोग यहाँ पे क्या करेंगे, इसको कर देंगे विषम, और ये आप इसका आंसर करके आप यहाँ पे इस प्रकार कर दोगे इसको गलत। ओके, गलत कैसे होगा मैं आपको भी बताऊँगा। ओके, ये आपको अलग दिख रहा होगा लेकिन ये अलग नहीं है। इसको किस प्रकार से काउंट करना है देखिए, अगर आप यहाँ पे अंदर काउंट करोगे 1 2 3 4 5 6। ओके, यहाँ पे काउंट किया आपने 1 2 3 4 5 6, यहाँ पे काउंट किया 1 2 3 4 5 6 7 8, यहाँ पे काउंट करोगे 1 2 3
4 5 6। अब आपको समझ में आ गया होगा किस क्वेश्चन किस प्रकार से। आपने यहाँ पे काउंट किया, कितना मिला आपको यहाँ पे मिला आपको 6, यहाँ पे कितना मिला 6 अंदर, ओके। यहाँ पे आपने काउंट किया यहाँ पे 8, यहाँ पे काउंट किया आपको 6। अब आपको क्वेश्चन सीधा समझ में आ रहा होगा, ओके। यहाँ पे और यहाँ पे क्या सेम है, ओके। ये तीनों में क्या यहाँ पे 6 आ रहे हैं अंदर, अगर हम काउंट कर रहे हैं तो इसको छोड़ा कर कितना इसमें काउंट कर रहे हैं तो 8 आ रहे हैं। तो इन तीनों में से क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा, ओके। विषम हो जाएगा, भिन्न हो जाएगा। एक ही बात होती है, विषम बोल लो आप, भिन्न बोल लो या अलग, ओके। तो हमारा आंसर क्या होगा यहाँ पे ये। आई होप कि ये भी आपको समझ में आ गया होगा इसको हमने किस प्रकार से किया है, ओके। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन पे आप देखें, इस क्वेश्चन पे आप देखिए क्या बोला गया है हमारे पास के यहाँ पे डिकिंसन को क्या लिखा है यहाँ पे ये, ओके। फिर यहाँ पे क्या दिया है हमारे पास डिप है, डिप का कोड यहाँ पे ये है। तो हमको किसका बताना है, पिकनिक का कोड क्या होगा, ओके। हमको बताना है किसका, पिकनिक का। हमने लिखा यहाँ पे पिकनिक, ओके। इस प्रकार क्वेश्चन आया तो आपको क्या देखना है, आपको नंबरिंग करना है कि आपको पी कितने नंबर पे आएगा, आई कितने नंबर पे आएगा। आपको ये देखना है कि जैसे कि पिकनिक में जो भी लेटर अवेलेबल है, ओके, पिकनिक कितने लेटर से अवेलेबल है, ओके। जो भी लेटर यहाँ पे पिकनिक में यूज हुए हैं, क्या हम जो डिकिंसन लिखा है यहाँ पे वो डिकिंसन और यहाँ पे डीप है, क्या उनके लेटर से हम पिकनिक को बना सकते हैं, उनके लेटर का यूज करके हम देखेंगे। देखिए यहाँ पे आपको यहाँ पे थोड़ा सा नोटिस करना है। देखिए पिकनिक में क्या है हमारे पास क्या है, पी है, ओके। हम देखेंगे यहाँ पे डिप में भी पी है, ओके। डिप में भी पी के लिए क्या यूज़ किया गया, यहाँ पे 6 यूज़ किया गया, तो हम यहाँ पे 6 कर लेंगे, ओके। फिर आई का यूज़ करेंगे, डिप में देखेंगे आई का यूज़ देखेंगे कितना मिलेगा आपको सेकंड नंबर पे यहाँ पे 5, आई का क्या मिलेगा हमको 5, ओके। फिर हमारे पास है सी का कोड आपको यहाँ से मिलेगा ही। देखिए तीसरे नंबर पे यहाँ सी है, तो हम यहाँ पे देखेंगे सी का कोड क्या मिलेगा आपको 7। एन का कोड क्या मिलेगा आपको, एन का कोड आखिर में यहाँ पे देखिए एन कितना मिलेगा आपको यहाँ पे कितना मिलेगा आपको एन, ये 0, ओके। कितना मिलेगा 0। फिर आई का कोड आपको पता है, आई का कोड हमने यहाँ पे लिखा है 5, तो यहाँ पे भी क्या लिख देंगे हम 5। फिर सी का कोड आप देखिए, सी का कोड आप यहाँ तीसरे नंबर पे हमने 7 लिखा था, ओके। तो हमारा क्या मिल जाएगा हमको आंसर क्या मिलेगा हमको, देखिए ये 65 71 05 57, ओके। 65 क्या मिलेगा आपको यहाँ पे, कितना मिलेगा आपको यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे 65 65 057 65 7 057, ओके। ये आपका आंसर हो जाएगा। आई होप के भी आपको समझ में आ गया होगा इसको किस प्रकार से किया गया है। इस प्रकार के क्वेश्चन आपको जब कभी भी देगा आपको क्या करना है, जैसे कि हमसे पिकनिक का पूछा गया है, पिकनिक का पूछा गया तो हम देखेंगे पिकनिक में कौन कौन से लेटर का यूज़ किया गया है। फिर हम देखेंगे कि जो लेटर का इसमें यूज़ किया गया है, ओके, जो भी लेटर यहाँ पे यूज़ करे हैं, ओके, पिकनिक में जो भी लेटर यूज़ किए हैं वो क्या डिकिंसन और यहाँ पे क्या डिप, इससे मिलकर बन सकते हैं क्या पिकनिक। तो हम बोलेंगे हाँ भाई बन पाएगा यहाँ पे। तो हमने उन्हीं के यहाँ पे सीधे क्या नंबरिंग कर दी, यहाँ पे उनके नंबर को हमने यहाँ पे लिख दिया। तो हमको क्या मिला, हमको हमारा आंसर क्या मिल गया ही। आई होप कि ये भी आपको क्लियर होगा। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन पे आप देखें यहाँ पे क्या बोल रहा है, यहाँ पे देखिए रैशनल है, इसको क्या लिखा है यहाँ पे इस प्रकार से। तो हमको बताना है ट्राइबल को कैसे हम लिखेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे हम किसको लिखा है यहाँ पे RA, ओके, TIONAL। रैशनल को इसने क्या लिखा है यहाँ पे, आप देखिए यहाँ पे ये लिखा है, ओके। यहाँ पे क्या लिखा है यहाँ पे RT, ओके, RTA के बाद क्या लिखा है यहाँ पे N के बाद IOLA, ऐसे लिखा है। तो आपको यहाँ पे क्या नोटिस करना है, देखिए R को इसने जैसे कि तैसे लिखा है, ओके। T को ऐसे लिख दिया, इसको ऐसे लिख दिया, ओके। O को ऐसे लिख दिया, ओके। यहाँ पे O को ऐसे लिखा है, ओके। यहाँ पे N को ऐसे लिखा है, ओके। और ये I को ऐसे लिख दिया, O को ऐसे लिखा, इसको ऐसे लिखा, इसको ऐसे। इसी प्रकार से हम किसका बताएंगे, हम किसका करेंगे, इसी प्रकार से हम करेंगे किसका, ट्राइबल का। हम देखेंगे ट्राइबल को यहाँ पे लिखा हमने, ओके, ये लिखा हमने TRIA, ओके, TRIBAL, हमने इसको ऐसे लिखा। इसी प्रकार से हम इसको भी लिख देंगे। देखिए पहले इसको जैसे कि तैसे लिखेंगे हम, यहाँ पे जैसे कि तैसे T लिखा। फिर यहाँ पे दूसरे वाले को किस प्रकार से किया, यहाँ पे एक ऐसा किया, एक ऐसा। तो I को ऐसे लिख देंगे, R को ऐसे लिखेंगे। फिर इसके बाद जो 2 लेटर गए हैं, ओके, इसके बाद जो लेटर गए हैं यहाँ पे, जैसे कि ये दोनों लेटर है ना IO, इसको कैसे लिखा गया है यहाँ पे, इसने ऐसे लिखा है, ओके।
और ये तीसरा लेटर है वो क्या किया इसने, यहाँ पे आप थोड़ा सा नोटिस करोगे तो आपको पता चलेगा तीसरा लेटर ही है तो इसको ऐसा करा है, तो मतलब इसको हम ऐसा करेंगे। ओके, तो हमने यहाँ जब ऐसा किया तो एल ऐसे हो जाएगा, ओके, बी ऐसे हो जाएगा और ए ऐसे हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ पे देखिए TIRLBA। ओके, TIRLBA। आई होप के भी आपको क्लियर हुआ होगा। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन पे आप देखें, पहले हम इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं। यदि रानी के पिता के चाचा क्या है, अनूप के पिता के पोते हैं तथा अनूप के पिता का इकलौता पुत्र है, तो अनूप का रानी से क्या संबंध है। इस प्रकार के क्वेश्चन आए तो आपको क्या करना है, आपको जो रिलेशन वाले होते हैं, जैसे कि आपका भाई है, ओके, भाई को आपको बराबर में रखना है, पापा को आपको एक पेड़ ऊपर, उसके पापा को दादा को एक पेड़ ऊपर, ओके, बड़े को ऊपर रखना है, छोटे को नीचे, और बराबर वाले रिश्ते को आपको बराबर में लिखना है। तो हम इसको सॉल्व करते हैं। अब हम इसको स्टेटमेंट के प्रकार से करते, देखिए रानी के पिता के क्या चाचा, तो हम ये हमारे पास ये रानी है, ओके, हमारे पास क्या यहाँ पे ये हमारे पास है रानी। रानी के पिता एक पीढ़ी ऊपर चल जाएंगे, ओके, यहाँ पे पिता हो जाएंगे। रानी के पिता के क्या चाचा, रानी के पिता के चाचा क्या होंगे, एक पीढ़ी और होंगे, तो यहाँ पे क्या होगा, रानी के पिता क्या हो जाएंगे, इसके दादा हो जाएंगे, ओके। रानी के पिता के चाचा कहाँ पे हो जाएंगे, यहाँ पे, ओके, रानी के पिता के चाचा यहाँ पे हो जाएंगे। फिर क्या बोल रहा है, अनूप के पिता के पोते हैं, ओके, तो अनूप के पिता, मैंने यहाँ पे क्या लिखा, मैं इसको अलग पेन से लिख देता हूँ। यहाँ पे अनूप है, अनूप के पिता के पोते हैं, अनूप के पिता हो जाएंगे यहाँ पे कोई भी, अनूप के पिता यहाँ पे हो गए, तो इसके पोता कौन हो गए हमारे पास क्या मिल गए, चाचा, ओके। आयुब के भी आपको समझ में आ गए वो यहाँ पे किस प्रकार बोल रहे हैं, और क्या बोल रहे हैं, अनूप के पिता का इकलौता पुत्र है, ओके। और यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन में करेक्शन करना, जो यहाँ पे क्या था, अनूप जो है ना अपने पिता का इकलौता पुत्र है, जो अनूप है ना ये अपने पिता का क्या है, इकलौता पुत्र है, इकलौता पुत्र है, ओके। यहाँ पे तो अनूप जो अपने पिता का इकलौता पुत्र है, तो अनूप के जो इकलौता पुत्र होगा यहाँ पे, ओके, ये दोनों क्या होंगे यहाँ पे, ये दोनों क्या हो गए, ये दोनों भाई भाई हो गए, ओके, भाई भाई हो गए। हमसे क्या पूछा गया यहाँ पे, तो अनूप का रानी से क्या संबंध है, मतलब कि इसका संबंध पूछा गया है, इसका, ओके, मतलब ये सीधा सीधा संबंध आप जानिए कि अनूप क्या लगेगा, रानी का, ओके, अनूप क्या लगेगा, रानी का। अगर इसमें बोला है अनूप का किससे पूछा है, अनूप का पूछा है रानी से, तो क्या बोलेंगे हम, अनूप क्या लगेगा, रानी का। अगर यहाँ पे रानी का संबंध पूछता है किससे, अनूप से, तो हम क्या बोलते, रानी क्या लगेगी, अनूप की। आयुब की आपको समझ में आ रहा होगा, इसको हम किस प्रकार से यहाँ पे देख रहे हैं, ओके। तो देखिए क्या लगेगा, देखिए ये पिता हो गया, ये दादा हो गया, ओके, दादा का भाई भी क्या लगेगा, दादा ही लगेगा, और दादा का फिर एक और दादा का पापा क्या लगेगा, परदादा, ओके। तो रानी का जो अनूप से क्या रिश्ता हो जाएगा, जो अनूप क्या लगेगा, रानी का परदादा। आयुब के भी आपको आसानी से समझ में आ गया होगा। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। इसमें आप देखिए यहाँ पे किस प्रकार से इसको किया गया है। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे 38 है, 38 को और यहाँ पे 15 को जोड़ा तो यहाँ पे इतना मिला, यहाँ पे इसको जोड़ा इतना, तो इसको जोड़ने पर कितना मिलेगा हमको ये बताना है। आप थोड़ा सा नोटिस करोगे, यहाँ पे सीधा सीधा आप 38 और 15 को भी जोड़ोगे तो आपको क्या 66 मिलेगा, हम बोलेंगे नहीं, ओके, नहीं मिलेगा। तो इसमें क्या लॉजिक अलग यूज हुआ है, कौन सा हम देखते हैं। हमारे पास 38 है प्लस क्या हमारे पास 15, हमको लाना है 66, कैसे लाएंगे, देखिए 38 है, अगर आप 38 में कौन कौन संख्या है, 3 और क्या है 8, इन दोनों को आपने आपस में अलग अलग करके जोड़ा, कितना मिला 11, इनको जोड़ा अलग अलग करें कितना मिला, आपने यहाँ पे 6 मिला, और ये प्लस है ना, प्लस की जगह आप गुणा कर दीजिए, कितना मिलेगा आपको यहाँ पे 66, ओके, यहाँ पे कितना 66 लाना है हमको, 66 हमको मिला, ये 66 मिल गया हमको। इसी प्रकार आप यहाँ पे देखिए क्या हमारे पास क्या है, हमारे पास 29 प्लस 36 है, क्या हमारे पास 29 प्लस क्या है 36, 29 प्लस 36 बराबर कितना 99 लाना है। तो आप यहाँ पे भी आप लॉजिक समझिए कौन सा कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूज किया गया है। इनको आपने अलग अलग करके जोड़ा, दोनों को आप जोड़ोगे कितना मिलेगा 11, और यहाँ पे प्लस की जगह पे आप क्या कर दो, यहाँ पे गुणा कर दो, और 3 से को आप अलग अलग करके जोड़ोगे 9, जब इन दोनों को गुणा करोगे आपको क्या मिलेगा, आपको 99 आपको मिला, जैसा हमको यहाँ पे लाना था। आयुब की आपको समझ में आ रहा होगा इसको किस प्रकार से हम कर रहे हैं। इसी प्रकार से क्या हमको किसका बताना है यहाँ पे 42, ओके सॉरी 82 प्लस किसका बताना है 44 का, तो क्या आएगा। तो यहाँ पे भी हम वही लॉजिक अप्लाई करेंगे जो हमने यहाँ पे किया है, यहाँ पे किया।
इनको अलग अलग करके जोड़ा आपने, 8 और 2 को आपने जोड़ा, कितना मिला आपको 10। फिर ये प्लस की जगह पे आप गुणा कर दो, 4 और 4 को आप जोड़ोगे अलग अलग करें, कितना मिलेगा 8। जब आपने 10 और 8 का गुणा किया आपस में, कितना मिला आपको 88। ओके सॉरी 88 मिला। ओके तो ये हमारा क्या आंसर हो जाएगा 88। आई होप कि ये भी आपको समझ में आ गया होगा इसको हमने किस प्रकार से किया है। मैं आपको इसका कॉन्सेप्ट आपको एक बार और बता रहा हूँ। जैसे कि हमारे पास 38 है, आपने अलग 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 करके जोड़ा, आपको 11 मिला। 15 को अलग अलग करके जोड़ा 6, और आपने आपस में इन दोनों का आपने गुणा कर दिया, आपको 66 मिला। वही लॉजिक हमने यहाँ पे अप्लाई किया, वही लॉजिक हमने यहाँ पे भी अप्लाई किया। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन पे आप देखिए स्टेटमेंट क्या यहाँ पे देखिए, इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है। यहाँ पे स्टेटमेंट आप देखिए, ये स्टेटमेंट है। यहाँ पे क्या बोल रहा है, 60% सरकारी कर्मचारी के हड़ताल पर चले गए। ओके जो 60% जो कर्मचारी थे वो कहाँ पे गए, हड़ताल पे। ओके अब क्या बोल रहा है, ये पहला हो गया। दूसरे में क्या बोल रहा है, जो श्री गोपाल एक सरकारी कर्मचारी है, जो श्री गोपाल है ओके वो क्या है, एक सरकारी कर्मचारी है। ओके एम्प्लॉय है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय है। तो हमको क्या बताना है यहाँ पे, निष्कर्ष क्या निकलता है, श्री गोपाल हड़ताल पर गया। तो हम यहाँ पे श्योर नहीं है, क्यों श्योर नहीं, देखिए हम किस प्रकार से बोल सकते हैं श्योर नहीं है, क्योंकि देखिए ज़रूरी नहीं है कि 60% जो लोग गए उसमें क्या है श्री गोपाल भी गया होगा। तो इसमें तो हम बोल सकते हैं कि गया है कि नहीं गया है, इसमें भी हम श्योर नहीं बता सकते क्योंकि यहाँ पे कंफर्म नहीं है हमको। फिर दूसरा हम बोलेंगे श्री गोपाल हड़ताल में भाग नहीं लिया। ओके हम ऐसा कैसे बोल सकते हैं कि उसने भाग नहीं लिया। ओके वो ले भी सकता है नहीं भी ले सकता, क्योंकि जो 60% लोग क्या हड़ताल पे है, 40% लोग क्या हड़ताल पे नहीं है, ये हड़ताल पे 40% नहीं है। ओके तो इस मतलब कि इस वाले जो स्टेटमेंट है ना, हम इसमें भी श्योर नहीं बोल सकते कि वो उसने भाग नहीं लिया। ओके वो ले भी सकता है नहीं भी ले सकता, इस पर तो हम श्योर हो ही नहीं सकते। ओके ओके क्योंकि वो भी एक क्या है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय है। ओके तो इन दोनों में क्या हम श्योर हो सकते नहीं हो सकते। पहले पे हड़ताल पे चल गया है, हम बोल ही नहीं सकते कि हड़ताल पे गया है, और हम ये भी नहीं बोल सकते कि हड़ताल में उसने भाग नहीं लिया। ओके तो इस पे क्या हमारा आंसर क्या होगा, ना तो निष्कर्ष 1 और ना ही निष्कर्ष लागू होता है। ओके ये हमारा आंसर होगा। ओके आई होप कि भी आपको समझ में आ गया होगा। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन पे आप देखें यहाँ पे क्या बोल रहा है, ये भी आप देखिए इसमें क्या बोल रहा है, कुछ पक्षी क्या बादल है। ओके और घोड़ा एक पक्षी है। सबसे पहले आपको ये देखना है, ये घोड़ा का बनाया मैंने। अब यहाँ पे सबसे पहले हम बोलेंगे घोड़ा ये किसका बन गया है, अंदर वाला क्या बन गया है, घोड़ा का। ओके बाहर वाला किसका बन गया है, पक्षी का। ओके यहाँ पे क्या बोला, घोड़ा एक पक्षी है, तो हमने क्या कर दिए, घोड़ा को क्या बना दिया पक्षी, पक्षी के अंदर पे घोड़ा आ गया है। अब ऊपर वाला स्टेटमेंट आप पढ़िए, ऊपर वाला क्या बोल रहा है यहाँ पे, कुछ पक्षी बादल है। जो पक्षी है ना, पक्षी में भी कुछ क्या बादल है, तो ये वाले जो हो गए हमारे, ये क्या होगा हमारे, ये हो गया बादल। ओके यहाँ पे आप बादल कैसे बोलोगे, ये वाला बड़ा वाला सर्कल है ना जो ये पक्षी का है, तो इसमें से कुछ कुछ क्या हो जाएंगे, यहाँ पे बादल हो जाएंगे। ओके आई होप कि भी आपको समझ में आ रहा होगा। हम निष्कर्ष पे देखते हैं, हम यहाँ पे क्या निष्कर्ष निकलता है। अब यहाँ पे कुछ बादल पक्षी है, जो कुछ बादल पक्षी हैं ओके तो हम तो सही बोलेंगे भैया ये पक्षी का है, और यहाँ पे बादल का है, तो हम बोलेंगे कुछ बादल के पक्षी होंगे। ओके कुछ बादल पक्षी होंगे। आई होप के भी आपको समझ में आ रहा होगा, तो हम बोलेंगे ये तो हो सकता है हमारा। घोड़ा बादल नहीं है, घोड़ा क्या बोल रहा है, बादल नहीं है। ओके ये जो हमारा अंदर के घोड़ा का अंदर का है, ये छोटा है। ओके इसके ऊपर ये क्या है, बड़ा वाला, और ये किसका पहले ये किसका, ये घोड़ा का है। ओके ये पक्षी का है, और बादल का ये वाला है। तो आप किस प्रकार से बोल सकते हो, इन दोनों का कहीं से भी संबंध है, ये बादल का वाला से इससे, और ये घोड़ा का इससे किसी न किसी से संबंध है, घोड़ा बादल नहीं है। ओके तो हम बोलेंगे यस घोड़ा बादल नहीं है। या तो फिर इसमें 2 कंडीशन अप्लाई होगी, कैसे, अगर ये वाला जो डायग्राम है, ये वाला डायग्राम अगर थोड़ा इधर भी आ जाए, इधर आ जाए, तो फिर इसको हम क्या कन्फर्म नहीं हो पाएंगे, इसमें कंफर्म नहीं हो पाएंगे कि घोड़ा बादल नहीं है करके। ओके तो इस कंडीशन में हम क्या करेंगे कि निष्कर्ष खाली क्या होगा हमारा, एक लागू होगा, एक हमारा लागू होगा। आई होप के भी आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। इस पे आप देखिए, इस क्वेश्चन पे आप थोड़ा सा ध्यान दोगे तो आपको पता चलेगा। देखिए यहाँ पे ABC, यहाँ पे PQR, यहाँ पे ये हमको बताना है कि क्या आएगा। ओके थोड़ा सा मैं इसको इधर लिख लेता हूँ। देखिए
ABC है, PQR, फिर DEF है, फिर क्या है STU। ओके, ये है। अब यहाँ पे देखिए, आप यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दोगे, हम देखेंगे ए के बाद इसको देखेंगे, फिर इसको देखेंगे, तो आपको यहाँ पे देखिए ए के बाद पी मतलब बहुत बड़ा हो जाएगा। ओके, पी बहुत आगे आएगा, तो आपको क्या करना है, आपको एक एक छोड़ के देखना है। एक एक छोड़े कैसे, इसका पहला देखा आपने, इसको देखा, ओके, इसको बी के बाद इसको देखा, सी के बाद आपने इसको देखा, तो अब आपको यहाँ पे समझ में आएगा। ओके, ए के बाद डी कितने में आया, तीसरे नंबर पे आया, +3 हुआ है। ओके, बी के बाद ई कितने में आया, यहाँ पे +3 हुआ है। ओके, फिर सी के बाद एफ कितने में आया, +3। इसी प्रकार हमको यहाँ पे इसका अगला बताना है, यहाँ पे क्या आएगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से भी क्या करेंगे, यहाँ पे क्या करेंगे, +3 करेंगे, यहाँ पे +3, यहाँ पे +3। जब आप यहाँ पे, ओके, मैं आपको यहाँ पे देखना है, यहाँ पे आपने +3 किया, ओके, इसको छोड़ के करना है, क्योंकि हमने यहाँ पे भी इसको छोड़ा है। ओके, एक एक छोड़कर आपको देखना है। डी पे आप जैसे +3 ऐड करोगे आपको कितना मिलेगा, आपको यहाँ पे जी मिलेगा। ओके, +3 आपने ऐड किया, ई में आपने +3 ऐड किया, तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे एच, और एफ में आपने +3 ऐड किया, ओके, तो आपको क्या मिलेगा, आई मिलेगा। तो आपका आंसर क्या होगा, GHI मिलेगा। मान लीजिए कि आपका यहाँ पे क्या रहता, आपका यहाँ पे पूछता ओके, इसको छोड़ के अगर इस वाले उसमें पूछता, तो आप देखते पी से एस कैसे आया, ओके, क्यू से टी कैसे आया, आर से ये कैसे आया। अगर इसका पूछते आप देखते पी के बाद एस कैसे आ रहा है, पी से एस भी कितने में, 3 में हो रहा है। ओके, इसी प्रकार ये भी 3 में हो रहा है, क्यू से टी और आर से यू भी के 3 में हो रहा है। अगर इसका भी अगला बताना पड़ता तो हम एस में 3 जोड़ देते, टी में भी 3 जोड़ देते, यू में भी 3 जोड़ देते। आई होप कि भी आपको समझ में आ गया होगा। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अब इस क्वेश्चन पे आप देखें, अब आप यहाँ पे देखिए श्रृंखला का क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, देखिए 2 से 3 हुआ है, 3 से 5, 5 से 9, 9 से 17 और 17 के बाद हमको बताना है क्या आएगा। आप यहाँ पे थोड़ा सा नोटिस करना है, आपको ज़्यादा भी नहीं। ओके, 2 है, 3 है, 5, 9 और 17 किस प्रकार से बढ़ा है। आप यहाँ पे नोटिस करोगे 2 से 3 कैसा है। अगर मैं दोगुना करके यहाँ पे क्या कर दूँ, 1 घटा दूँ, 3 मिलेगा। ओके, 3 से 5 कैसा है, 3 का भी आप दोगुना करके 1 घटा दो, 5 मिलेगा। 5 से 9 कैसा है, 5 का भी दोगुना करके 1 आपने घटाया, 9 मिलेगा। 9 से 17 कैसे आया, अगला हमको यहाँ पे क्वेश्चन मार्क का बताना है। 17 के बाद 9 का भी आपने दोगुना किया, 1 घटाया, 17 मिला। इसी प्रकार से हमको अगला बताना है, तो हम इसमें भी दोगुना करके 1 घटा देंगे। 17 दूनी 34 होता है, 34 में से आप 1 घटाओ, कितना मिलेगा आपको यहाँ पे 33। ओके, आई होप के भी आपको क्लियर हो गया होगा। मैं आपको एक बार और बता दे रहा हूँ इसका कॉन्सेप्ट किस प्रकार से आपको करना है। देखिए 2 से 3 कैसे हुआ, देखिए 2 से 3 कैसे हुआ, 2 का मैंने दोगुना किया और 1 घटाया, 3 मिला। ओके, फिर 3 से 5 कैसा है, 3 का भी मैंने दोगुना किया, 1 घटाया, कितना मिला आपको 5। 5 से 9 कैसे की आया, 5 का दोगुना किया आपने, 1 घटाया, कितना मिला 9। ओके, 9 मिला ना। फिर आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको करना क्या, देखिए फिर 9 से आपको देखना आगे कैसे लाना है। तो देखिए हम 9 का भी आप दोगुना करोगे और 1 घटा दोगे, कितना मिलेगा आपको 17। 17 का आगे हमको बताना क्या आएगा, तो हम 17 का भी दोगुना करेंगे, 1 घटा देंगे, कितना मिलेगा आपको यहाँ पे 33। ओके, 33 आपका आंसर हो जाएगा। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन पे भी आप देखें। ओके, हमारे पास 7 है, 7 से 12 कैसे आया यहाँ, और यहाँ से ये, यहाँ से हमको यहाँ पे बताना क्या आएगा। सबसे पहले आप देखिए 7 से 12 कैसे आया। अगर मैं 7 में दोगुना कर दूँ और इसमें क्या 2 घटा दूँ, कितना मिलेगा आपको 12। फिर 12 से क्या करना, आपको 22 लाना है। 12 में भी आप दोगुना कर दो, 2 घटा दो। ओके, 12 से आप दोगुना किया, 24 हुआ, 24 में से आपने 2 घटाया, कितना मिला आपको 22। 22 से 42 कैसा है, 22 का आपने दोगुना किया और 2 घटा दिया। 22 दूना कितना होगा 44। 44 में से आपने जब 2 घटाया तो आपको कितना मिला, आपको 42। 42 से आपको 82 कैसे मिलेगा, 42 का भी आपने दोगुना किया तो कितना मिला 84। ओके, 84 से आपने जब 2 घटाया आपको कितना मिल गया, आपको यहाँ पे 82। अब हमको अगला बताना है ना, अगला क्या करेंगे। तो जैसा कि हमने सभी में क्या किया, सभी में दोगुना किया, 2 घटाया, दोगुना किया, 2 घटाया, दोगुना किया, 2 घटाया, तो अगले भी हम क्या करेंगे, 2 गुना करके 2 घटा देंगे। 82 का आपने दोगुना किया, आपको 164 मिलेगा, उसमें से आप 2 घटाओ, कितना मिलेगा आपको 162। 162 आपका आंसर हो जाएगा। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। और ये वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है।
अगर आपको वीडियो ज़रा सा भी हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।